कुफार ईमान लाने के लिए इसके सिवा किस बात का इंतजार कर रहे हैं कि अल्लाह खुद बादल के साहिबानों में उनके सामने आ मौजूद हो और फरिश्ते भी उसके साथ हों और सारा मामला अभी चुका दिया जाए हालांकि आखिरकार सारे मामलात अल्लाह ही की तरफ तो लौट कर रहेंगे बनी इसराइल से पूछो हमने उनको कितनी सारी खुली निशानियां दी थी और जिस शख्स के पास अल्लाह की नेमत आ चुकी हो फिर वो उसको बदल डाले तो उसे याद रखना चाहिए कि अल्लाह का आजाद बड़ा सख्त है जिन लोगों ने कुफर अपना लिया है उनके लिए दुनियावी जिंदगी बड़ी दिलकश बना दी गई है और वो अहले ईमान का मजाक उड़ाते हैं हालांकि जिन्होंने तकबा इख्तियार किया है वो कयामत के दिन इनसे कहीं बुलंद होंगे और अल्लाह जिसको चाहता है बेहिसाब रिस्क देता है शुरू में सारे इंसान एक ही दीन के पैरों थे फिर जब उनमें इख्तलाफ हुआ तो अल्लाह ने नबी भेजे जो हक वालों को खुशखबरी सुनाते और बातिल वालों को डराते थे और उनके साथ हक पर मुश्तमिल किताब नाजिल की ताकि वो लोगों के दरमियान उन बातों का फैसला करें जिनमें उनका इख्तलाफ था और अफसोस की बात यह है कि किसी और ने नहीं बल्कि खुद उन्होंने जिनको वो किताब दी गई थी रोशन दलाइल आ जाने के बाद भी सिर्फ बाहमी जिद की वजह से इसी किताब में इख्तलाफ निकाल लिया। फिर जो लोग ईमान लाए अल्लाह ने उन्हें अपने हुक्म से हक की उन बातों में राह रास्त पहुंचाया जिनमें उन्होंने इख्तिलाफ किया था और अल्लाह जिसे चाहता है राह तक पहुँचा देता है मुसलमानों क्या तुमने ये समझ रखा है कि तुम जन्नत में यूं ही दाखिल हो जाओगे हालांकि अभी तुम्हें उस जैसे हालात पेश नहीं आए जैसे उन लोगों को पेश आए थे जो तुमसे पहले हो गुजरे उन पर और तकलीफें आईं और उन्हें हिला डाला गया यहां तक कि रसूल और उनके ईमान वाले साथी बोल उठे कि अल्लाह की मदद कब आएंगे याद रखो अल्लाह की मदद नजदीक है लोग आपसे पूछते हैं कि वो अल्लाह की खुशनुदी के लिए क्या खर्च करें आप कह दीजिए कि जो माल भी तुम खर्च करो वो वालदे करीबी रिश्तेदारों यतीमों मिसकीनों और मुसाफिरों के लिए होना चाहिए और तुम भलाई का जो काम भी करो अल्लाह उससे पूरी तरह बाख़बर है